हेलो, गुड आफ्टरनून. ओके, व्हेन आई से गुल्लक, पंचायत, पिक्चर्स, देयर इज अ कॉमन थ्रेड. वी ऑल नो द टीम बिहाइंड इट, टीवीएफ, द वायरल फीवर. टुडे, बिग राउंड ऑफ अप्लॉज प्लीज. जोर से तालियां बजाओ. यार खाना खाया अभी सबने? ओके, सो I am going to be calling Mr. Arunabh Kumar, founder and CEO, The Viral Fever, and his team on the stage. Arunabh, can we have you on the stage, please? Ms. Prerna Sharma, the creative producer, Kota Factory, Sas Bahu Achar Private Limited, Girls Hostel, and the director of Audible Permanent Roommates. Mr. Vipul Mayank, creative producer, Gullak Season 3, पंचायत सीजन 2, ऑल्सो द क्रिएटिव माइंड बिहाइंड जस्सी जैसी कोई नहीं, सारा भाई वर्सेस सारा भाई एंड इंस्टेंट खिचड़ी. मिस्टर विवेक कुमार, एसोसिएट क्रिएटिव प्रोड्यूसर, ट्रिपलिंग सीजन 3, गुल्लक सीजन 3 एंड पिक्चर्स सीजन 2. वेयर इज विवेक? ही विल बी जॉइनिंग इन. ओके. And our moderator, Mr. Saurabh Verma, a filmmaker and chief creative officer, content engineers. Over to you, Saurabh. Hello, everyone. I'd also like to introduce to you Vaibhav and Anand. They are one of the founding members of TVF, and we are lucky that they are also there. And please be seated. We'll exchange the tags. Dhruv. Anand, this is yours. हाँ, थोड़ा आगे पीछे हो गया है तो. Thank you. So happy to see full house, and this is look. This is how it looks when everybody wants to hear you. But I'd just like to start with that this is one of the sessions I was looking forward to personally as well, not because I got the best seat, but also because it's difficult to get Arunabh, it's difficult to get his thoughts. But before we start, you know, we talk about the legacies TVF has built. I need to introduce you to a man who technically was an outsider. Technically, I met him at a time when I was an arrogant director, and ये आते थे बोलते थे कि यार मैं कुछ प्लग इन कर लेता हूँ टीवीएफ का, कुछ 50,000 1,00,000 रुपए दे दो या वट एवर. बट लॉन्ग बिफोर दैट अर्नब्स जर्नी बिफोर टीवीएफ, आई थिंक देयर इज एन इंटरेस्टिंग टेक वी ऑल डोंट नो अबाउट इट. सो रादर देन मी स्पीकिंग, अर्नब, जस्ट टेल अस व्हाट वर यू डूइंग बिफोर टीवीएफ कि ओवरनाइट सेंसेशन बन गए थे. हनी, आई थिंक there's a very popular saying. Thank you so much, first of all, for having us. Thank you, Fiki Frames. Thank you, Lina ma'am. Thank you, the entire team. Thank you, Saurabh sir. So there's a saying that it takes 15 years for you to become an overnight success. It applies to almost every field, not just ours, be it sports, be it banking, be it filmmaking, be it acting. So yeah, there has been a lot of work behind. In fact, TVF started after I worked for 5 years in Bombay as a, I tried to, which we call quintessential struggle. And so that struggle was without TVF actually. I was an engineer, I passed out of IIT Kharagpur, and then I came to Bombay as a engineer research graduate for unmanned air vehicles. And I was similar to films, unmanned air vehicles. Yeah, drone shot aaj sasta ho gaya. तो ड्रोन्स के जो पुरानी टेक्नोलॉजी थी जो स्टार्ट हुई थी, तो मैं उस पर काम करता था. एंड आई वाज सपोज टू गो टू टोक्यो फ्रॉम दिल्ली फॉर माय नेक्स्ट. दिस इज जस्ट वन इंटरेस्टिंग एलिमेंट एंड ही विल नॉट गो टू से इट इंटरेस्टिंगली, सो आई विल टेल यू एंड देन यू विल नीड टू ऐड टू इट. दिस मैन वाज गोइंग बैक टू टोक्यो, ही वाज पैकिंग हिज बैग्स, ही हैड अ ग्रेट जॉब एंड यू नो वॉचिंग ओवर अनमैन्ड व्हीकल्स पूरा एयरपोर्ट. फिर मुझे लगा कि अगर फिर मैंने टोक्यो के कुछ फोटोज और वीडियोज देखे और मुझे लगा ये तो बड़ा अच्छा शहर है, एंड दिस सिटी इज सो गुड, द लाइफ इज गोइंग टू बी सो गुड दैट आई एम नॉट कमिंग बैक. जस्ट ऑब्स्टिकल टू ग्रेट लाइफ इज गुड लाइफ. तो बट मैंने कहा गुड लाइफ चाहिए सबको अब. तो मुझे दैट्स व्हेन आई हैड मेड अ स्मॉल शॉर्ट फिल्म इन बॉम्बे थैंक्स टू अ कॉम्पिटिशन विच वॉज ऑर्गेनाइज बाई देव बेनेगल सर. यूज टू ऑर्गेनाइज अ 24 आवर फिल्म
तो उसमें मैं कुछ किया. आईआईटी बॉम्बे में कुछ दोस्त मिल गए, विपुल गोयल हु इज पॉपुलर कमेडियन नोन एज ह्यूमरसली ऑस एंड फ्यू अदर्स फ्रेंड्स. एंड सो देन आई रियलाइज कि इफ आई गो बैक इट विल बी टफ टू टेक द प्लंज विच इज वॉट सम ऑफ अस एंड अ लॉट ऑफ यू मस्ट हैव डन इन योर लाइफ. तो फिर मैं वापस आ गया एयरपोर्ट से. मैंने बोर्ड नहीं किया, मैंने कहा कि रहने देते हैं एंड लेट्स गिव इट अ शॉट. सो दैट इज हाउ इन 2006 December, I quit my job and started looking for कि अच्छा अब तो मैं छोड़ दिया तो अब मैं फिल्म मेकर बन ही जाऊँगा. बट जॉब छोड़ना आसान होता है, अपॉर्चुनिटी मिलनी बहुत मुश्किल होती है. तो फिर उसके बाद काफ़ी परेशानी हो गई. मुझे लगा उस समय लोग ADs ही बनते थे. होल ऑफ इंडिया यूज टू ओनली थिंक ऑफ फिल्म एज द ओनली क्रिएटिव करियर वन कुड हैव. एंड माइंड यू दिस वाज द टाइम जब OTT का फुल फॉर्म भी किसी को नहीं पता, उसकी स्पेलिंग भी नहीं पता थी OTT. हां मतलब 2000 OTT तो छोड़िए, YouTube भी नहीं था. इस टाइम पे वीडियो इंटरनेट पे आ जाएगा, यही एक इस टेक्नोलॉजी पे ही काम हो रहा था. अगर ये नाज बिल्डिंग पे जाते तो शायद उस वक्त इनको घुसने भी नहीं दिया जाता. तो दैट वाज द टाइम. 6 महीने बाद मैं नाज बिल्डिंग जा पाया क्योंकि मैंने नेट से 20 ऑफिसेस राइट फ्रॉम मुक्ता आर्ट्स टू रेड चिलीज टू YRF टू धर्मा टू एवरीबॉडी. एंड आई मेड अ CV बहुत अच्छा सा बना के भेजा और कुछ कोशिश करी कि कहीं ना कहीं मुझे मिल जाए अपॉर्चुनिटी. और फाइनली आई वॉज लकी दैट आई गॉट टू बिकम AD एंड अ रनर इन ओम शांति ओम थैंक्स टू माई फर्स्ट बॉस. आई कंसिडर रेड चिलीज माई फिल्म स्कूल, शाहरुख सर माई प्रिंसिपल, फारा मैम क्लास टीचर एंड अमेजिंग फैकल्टी. मणिकंदन सर वॉज द DOP, नकुल सर वॉज द साउंड पर्सन, शरीस एंड टीम सर दे वर एडिटर्स, साबू सर वॉज द आर्ट. तो मेरे लिए वो प्रोसेस बहुत इंटरेस्टिंग था. एंड आई टेल दिस टू एवरीबडी हु जॉइंस दैट इट्स इंपॉर्टेंट टू सी दैट बिफोर इवन यू डिसाइड वेदर यू बिकम वी कैन विदस्टैंड दिस प्रोफेशन बिकॉज इट्स अ वेरी डिमांडिंग करियर लाइक मैनी. और तो दैट हैपेंड इन दिसंबर एंड 2006 एंड आई बिकेम अ रनर. एंड आई जितनी सैलरी का TDS कटता था मेरा US Air Force वाले प्रोजेक्ट में, उसके TDS से भी कम में मैं चला गया. बट मुझे लगा कि करना चाहिए. बट एंड देन द वन ईयर दैट आई स्पेंड वॉज ऑल अमेजिंग लर्निंग. आई डोंट थिंक एंड दिस इज वेरी बिग पीपल लाइक वॉरेन बुफे एंड जैक मा सेज दैट इनिशियल ईयर्स में यू शुड ऑप्टिमाइज फॉर सैलरीज बट ऑप्टिमाइज फॉर लर्निंग. एंड दैट वॉज द बेस्ट थिंग. आई डोंट थिंक मतलब पीपल हैड टू पे फॉर द काइंड ऑफ लर्निंग दैट आई गेट गॉट ऑन ओम शांति ओम एंड रेड चिलीज. फिर 12 महीने काम करने के बाद मैंने सोचा कि अब तो फिल्म मेकर बन गया मैं, अब मैंने एक प्रोजेक्ट कर लिया. आई पार्टिसिपेटेड इन शॉर्ट फिल्म कॉम्पिटिशन, मैं जीत भी गया. उसमें एक अवार्ड था फीचर फिल्म कॉन्ट्रैक्ट, बट कॉन्ट्रैक्ट्स का तो आपको पता ही है. और फीचर तो फिर मुझे लगा अब तो. और हम आए थे वैसे जगह से जहाँ पे एग्जाम क्लियर करके अगर आप पास हो जाओ तो मतलब आप तो बनोगे ही फिर, मतलब देर इज नो बट रियल वर्ल्ड, वेलकम टू रियल वर्ल्ड. And despite having gotten the contract, then I was told, now you have to write a script. Then I was told, you have to go and narrate it to actors. Then you have to know that, okay, why will you be director? Because you have not directed anything. And that's when I got to know for the next 4.5 years, starting 2008 se lekar ke 2011 tak, to kaafi aise khane peene ke maande ho gaye. Matlab wo kaafi buri halat ho gayi. So rejections kaise mile? रिजेक्शन्स तो लेफ्ट राइट सेंटर ही मिल रहे थे. मतलब आई थिंक शुरू में नए लोगों पे कोई कैसे ट्रस्ट करेगा. आई ऑल्सो अंडरस्टैंड दैट इट्स सच एक्सपेंसिव करियर दैट इट्स वेरी टफ टू ट्रस्ट अ पर्सन. नो बट दैट्स ऑन अदर साइड. बट हाउ डू यू पर्सनली कोप विद यू एट दैट टाइम, हाउ डिड यू कोप विद रिजेक्शन? आई वाज इफ यू लाइक योर डे जॉब देन यू मैनेज. आई यूज्ड टू मेक शॉर्ट फिल्म्स एंड शॉर्ट वीडियोस एंड दैट केप्ट मी गोइंग. आई थिंक बीइंग अ लिटिल बिट ऑफ अ टेकी हेल्प्स यू. So I found out about digital camcorders. उस जमाने में camcorder tape वाले आते थे. PD-170 पे हम बहुत सारे लोगों ने शायद काम किया होगा जो शायद reaching 40 या वो 40 हैं. तो वो चीज़ मैंने crack करी. और मेरा specialization college में image processing ही था. तो मैं online digital videos जो थोड़े cheaper थे वो cameras लेकर के मैंने camera भैया से मंगाया. वो US में पढ़ाई कर रहे थे तो उन्होंने भेजा और short films बनाए. लेकिन काफ़ी हालत ख़राब हो गई बीच में. फिर ऐसा भी हो गया कि पिताजी ने एसोसिएट प्रोफेसरशिप के फॉर्म भेजने चालू कर दिए कि अभी 2 साल हो गए बेटा, अब तो लगता है तुमसे होगा नहीं कुछ. तो फिर भैया ने NCERT के MBA के फॉर्म भेजने चालू कर दिए. तो ये सब चालू हो गया 8-9-10 तक. 10 के एंड में तो काफ़ी हालत ख़राब हो गई.
And but I think there was, I used to find a little bit of solace in making small videos. बॉम्बे में अगर आपको हिंदी बहुत अच्छी आती है तो काफ़ी आसान हो जाता है काम. तो एडवर्टाइजिंग, थैंक्स टू एडवर्टाइजिंग इंडस्ट्री, मतलब रेडियो स्पॉट लिखने को मिल जाता है. और तो वो सब कुछ काम मुझे मिल गए. जोजी पॉल सर वॉज रनिंग एन एजेंसी, ही गेव मी सम वर्क विथ सर्वाइव. देन आई स्टार्टेड मेकिंग 50,000-20,000 के कॉर्पोरेट फिल्म्स. बट आई थिंक द कट टू 2010-11 व्हेन सिचुएशन बिकेम, तो आई फिल्ड द फॉर्म ऑफ एनसीईआर एमबीए. And then I was waiting ki maybe if in the next 6 months nothing happens. And then I was in Goa making this thing, small corporate video for Colgate. Aur jab aap, ye bhi ek bahut important cheez hai jo ki shayad end mein bhi aayega, ki jab aap writer, director, producer khud ban jate ho, to halaki aisa lagta hai ki aap sab kuch kar rahe ho to bahut control mein hai, lekin it's, these are very different skill set. I overspent and I ended up with no money in Goa, not even money enough to come back. और मैं वहाँ पर एक क्लब हुआ करता था, उसके बाहर खड़ा था कि शायद होता ना, मतलब चलो यहाँ पर बैठ, तो वहाँ पर लाइन तोड़ रहे थे लोग, तो मैं लाइन लगाने लग गया. और फिर उस क्लब वाले ने बोला कि यार हमें एक्स्ट्रा हैंड चाहिए, तो आपको पार्टी करनी है या फिर आपको नौकरी चाहिए. तो मैंने कहा यार पार्टी तो बाद में कर लेंगे तो पैसे दे दे थोड़े. तो मैं वेटर बन गया और वहाँ पर, सो आई वॉज अ वेटर इन क्लब कबाना. एंड इन दैट it's very funny how life can give you opportunity while escorting some of your guests to the washroom. So there were few builders who were there and I had to escort them to the washroom, and they were cribbing about not being able to find a videographer to shoot their site. So these are times when cameras nahi hote the mobile phone mein, aur builders ke liye ya kisi bhi project site work ke liye bahut genuine problem hai ki yaar kitna kaam hua hai hame pata hi nahi chal raha hai, bar bar unko dekhne jana pad raha hai. सो देन वो वैसी बातें कर रहे थे और फिर मेरे पास पड़ा हुआ था कैमरा. तो मैंने बोला सर मैं शूट कर दूंगा, अगर आपको बहुत ज़रूरी है तो, मैं बहुत प्रोफेशनल नहीं हूँ बट मैं करके आपको सीडी बना के भेज सकता हूँ. एंड देन बाय द टाइम दे वर इन द लू एंड देन दे केम बैक एंड देन दे से कितने पैसे लोगे. मैंने कहा सर जितने भी दे दो तो फिर बोला 7,000 रुपये देंगे तुम्हें, तुम जाओ इस एड्रेस पे जाओ शूट करके मुझे DVD भेज दो. तो वहाँ से आई फाउंड अ मार्केट नीड that there are lot of sites which need, और मेरे लिए वो एक बहुत interesting चीज़ थी कि बड़ी फिल्म बनाने का सपना 4 साल से देख रहा हूँ, उस कॉन्ट्रैक्ट में कुछ खास हुआ नहीं है, बट यहाँ 24 घंटे में काम और 48वें घंटे में पेमेंट. सो आई सेड कि भाई ये तो सही है. एंड दैट इज़ वाई आई केम बैक टू बॉम्बे एंड आई मेड अ PPT एंड आई स्टार्टेड पिचिंग फॉर दीज ऑन प्रोजेक्ट साइट AVs टू ऑल द बिल्डर्स, ऑल द मैनुफैक्चरिंग यूनिट्स. एंड इट एक्चुअली एंडेड अप बिकमिंग द सिंगल फ्यूल which helped us start TVF. तो कितने साल लगे इसमें? ये तो मतलब 2006 एंड में चालू किया और 2011 मिड में जाकर के क्रैक हुआ ये. तो you are saying that अगर किसी को स्ट्रगल करके बड़ा बनना है, TVF जैसा कामयाबी पानी है, तो पहले वेटर बनना पड़ेगा? नहीं ऐसा नहीं, टोक्यो जाना पड़ेगा? नहीं नहीं, ये तो ये पहले ही प्रॉब्लम है. सो वेरी वेरी इंटरेस्टिंग, बट वील कम टू द TVF थिंग, बट वील स्टार्ट नाउ विद प्रेरणा. एंड द रीजन आई बी इंटरेस्टेड नो प्रेरणा स्टोरी एज वेल is because even Fikki is led by superwoman. So, you know, this whole thing, there's a lot of credit which goes to women. So, Prerna, aapki kya wo hai? Because lot of people say, yaar, matlab, ladkiyan hain, kaise karengi, direction kaise karengi. So, what is your experience with TVF? It's on. Is it? Yeah. Hi, everyone. मुझे ना हमेशा से पता था कि मुझे स्टोरी टेलर हूँ मैं. सो व्हेन आई वाज इन 9th class तो फिल्में देखने जाती थी मैं, और फिर पूरी क्लास को आके नरेट करती थी सीन बाय सीन कि क्या हुआ फिल्म में. और मैं मास्टर्स में थी तब, परमानेंट रूममेट्स आया था, एंड आई वाज एक इसी कंपनी के साथ काम करना है मुझे. एंड आई थिंक बहुत ट्राई किया मैंने ऑलमोस्ट 1-1.5 साल जितना मुझे कोई भी मिल जाता था जो मुझे बता देता था दूर से भी किसी का TVF के साथ रिलेशनशिप है, वो तो मुझे प्लीज़ मिलवा दो, मुझे प्लीज़ जाके काम करना है. एंड देन इवेंचुअली आई बिकेम अ क्रिएटिव प्रोड्यूसर विद द कंपनी ऑलमोस्ट 5 years ago. एंड मतलब मुझे लगता है कि काम किया था उससे पहले, ऑफकोर्स मैंने इंडस्ट्री में नॉन फिक्शन किया है मैंने 3 साल TVF में आने से पहले, बट एक्चुअली मैं स्टोरी टेलिंग किसे कहते हैं
कहानी कैसे बताई जाती है वो मैंने टीवीएफ से ही सीखा है। और आपको कई बार लगता है कि अरे क्या लिख दिया, मतलब या क्या लिखा हुआ है, बट जब आप नरेशंस में जाते हैं और नरेट करते हैं और लोग आपको फीडबैक देते हैं, आप एक्चुअली में वहाँ से सीखना शुरू करते हैं। जब आपको समझ आता है कि क्या आपका कॉन्फ्लिक्ट पड़ रहा है, क्या आपके कैरेक्टर समझ आ रहे हैं। बट आई मस्ट टेल यू दैट दैट्स अ कल्चर व्हिच टीवीएफ हैज, इट्स नॉट एवरीवेयर। आई मीन लॉट ऑफ पीपल कम विद स्टोरीज एंड इफ देयर इज अ प्रॉब्लम यू नो गिविंग अ सॉल्यूशन इज अ लॉजिकल थिंग इन टीवीएफ, इट्स नॉट एवरीवेयर। यहां सॉल्यूशन के साथ प्रॉब्लम भी आता है। सो यहां पे हर स्टेज में नरेशंस बहुत जरूरी है। अगर आप कहानी बना रहे हैं, इफ इट्स आप जिसके लिए भी बना रहे हैं, एक पूरा रूम बैठेगा जिसके अंदर बहुत सारे लोग होंगे, एक्सपर्ट्स होंगे, डायरेक्टर्स होंगे, प्रोड्यूसर्स होंगे, राइटर्स होंगे, जो आपको गाइड करते हैं कि क्या वर्क कर रहा है और क्या नहीं कर रहा है। एंड आई थिंक दैट क्रिएट्स अ बेस फॉर अस व्हेन वी क्रिएटिंग अ शो। ऑलरेडी 20 लोग हैं जो आपको अपना फीडबैक दे चुके हैं, तो अगर आप जो पेपर पे लिखा है अगर वो भी उतार देंगे ऑन स्क्रीन, तो आपके पास एक 20 लोगों के टेस्ट से गुजरा हुआ है वो स्क्रिप्ट। तो मुझे लगता है उतना जो ऑलरेडी पेपर पे है और 25 लोगों से अप्रूव्ड है वो तो है ही, उसके ऊपर स्क्रिप्ट को लेके जाना फिर और आसान हो जाता है। दैट्स सुपर्ब। आई विल कम टू वैभव नाउ एंड वैभव बीइंग अ पार्ट ऑफ दिस थिंग, सो प्लीज टेल अस अ लिटिल बिट अबाउट योर स्टोरी। हेलो एवरीवन, आई जॉइन टीवीएफ इन 2013 जब हमारा एक बहुत ही छोटा सा ऑफिस हुआ करता था, 7 लोग थे उसमें, आराम नगर में। वी यूज्ड टू बी नेबर्स ऑफ कार्तिक माथीबानी एंड Nirali from Matibaniya here. They were neighbors. They were one of the first YouTube channels even before us to do organized music videos. So guys, a big round of applause for Karthik. So जब मैंने join किया था तो उससे पहले मैं इधर उधर भटक रहा था। मैंने London में paparazzi का काम किया। I worked as waiters as well. तो when I reached, I didn't have a place to stay. तो मैंने उनको बोला कि देखो मैं कैमरा चला सकता हूँ और म्यूजिक कर सकता हूँ और ग्राफिक डिज़ाइन कर सकता हूँ। तो वो माने नहीं। And they told me to. हमें लगा इतना talented कोई कैसे हो सकता है ये सारे काम। So मैं बोला कि शूट करना शुरू कर दूंगा मैं, but I need a place to stay. तो उन्हें बोला ठीक है ऑफिस में रह लो। तो मैं 2 साल आरामनगर वाले ऑफिस में रहा। And it was the most fun period of my life. You just wake up every day, make great things till you fall asleep. And I made the best of friends. आनंदेश्वर भी थे वहाँ पे, मुझसे पहले join किया था उन्होंने। तो मेरे लिए बहुत ही बड़ा लर्निंग एक्सपीरियंस रहा है। फाइनली आफ्टर सम 7-8 ईयर्स ऑफ रोमिंग अराउंड आई फाउंड माई फैमिली, आई फाउंड माई ट्राइब। सो दिस गोज टू शो दैट यू माइट थिंक यू आर टैलेंटेड बट यू हैव टू बी इन द राइट ग्रुप ऑफ पीपल एट द राइट टाइम। मैंने उनका गैंग्स ऑफ सोशल मीडिया देखा था, जो गैंग्स ऑफ वासेपुर का स्पूफ था, और मुझे बहुत मजा आया। देन आई सो चाइसटा क्रॉनिकल्स एंड आई सो द पोटेंशियल फॉर फिल्म मेकिंग राइटिंग। और उस टाइम इंटरनेट शुरू हुआ था, दे वर द फर्स्ट पीपल डूइंग इट, और मुझे पता था कि बहुत फैलने वाला है इंडिया में और सबके पास पहुंचने वाला है, तो ये बहुत आगे जाने वाला है। एंड ऑल्सो द पोटेंशियल फॉर फिल्म मेकिंग टाइप राइटिंग मुझे दिख रहा था। तो मैंने बोला कि दीज आर द पीपल आई वॉन्ट टू बी अ पार्ट ऑफ। तो फाइनली आई वॉज एबल टू जॉइन देम और तब से हमने एक साथ उस कंपनी को 7 लोगों से और बड़ा बनाया। And I was lucky to be part of the first projects of the first web series in India and the first long form YouTube from India jo tha. And Anandeshwar mujhse pehle aaye the, so he can tell you better about the journey. I think Vaibhav, of course one can't praise himself, so but so wo aaye Mauritius se aur hame aisa laga ki yaar aise accent wala banda hamare sath kaise kaam karega, ठीक है, बिकॉज हम तो बहुत देसी ऐसे बहुत ऐसे काउ बेल्ट से आए थे, ठीक है, और या तो काउ बेल्ट के थे या फिर हमें होता ना जैसे मेरे गैंग में कुछ FTI के मराठी दोस्त थे, ठीक है, तो हम लोग सब ऐसे काफ़ी जो है सो हिंटरलैंड ऑफ ऑल द अक्रॉस द कंट्री के थे। तो हमें लगा नहीं नहीं आई डोंट थिंक ही विल सर्वाइव, आई थिंक आफ्टर 3 डेज ही विल रियलाइज वी आर वेरी बैड एक्सेंट्स एंड ही लीव। बट देन वन डे ही सेड कैन समबडी ग्राफिक डिज़ाइन, ही सेड आई विल डिज़ाइन। And we said, can somebody make music? He said, I'll make. And can somebody shoot? He said, I'll shoot. And then he actually ended up giving music, shooting Permanent Roommate. And actually from the day Vaibhav started shooting our sketches, you can actually see all TVF fans' ki quality of visuals and music increased. And then he made some of the most popular songs. The idea of making albums for
you know, say series is something that Vaibhav came up with. He found a song of Mati Bani, which we used Balma in Permanent Roommate season one, the first series. So, and all this while he was staying in a 4 feet by 4 feet Aramnagar small garage office with no washroom. He still hasn't told us where he used to go for. So this is a good forum to check that. But Aram, coming to you, and obviously your life journey is important, but apart from that, because the topic is how to make a good story, so what is it that, you know, you did in TVF in work? So from your journey till, what was it, what was it in the jadoo ki kadhai mein, what was it that made these stories? Sir, my was that I, before TVF coming, I watched South Park, Monty Python, I watched all these. और उसी 2012 में अप्रैल मई के अराउंड एक फिल्म आई थी द डिक्टेटर साचा बैरन कोहेन की. यू कैन स्टिल वॉच इट एनी टाइम. हाँ, तो और उसके बाद टीवीएफ का एक स्केच आया था राउडीज. तो मैंने कहा कि यार यही तो जगह है जहाँ मेरे को, मतलब मैं पैदा ही हुआ हूँ इस जगह पे जाने के लिए. मेरे को यही सब चीज़ें पसंद है, ये लोग यही कह रहे हैं. दे आर डूइंग अ सटायर ऑन अ ग्रेट पॉप कल्चर थिंग, जिसके थ्रू वो पॉप कल्चर की बातें भी कह रहे हैं, एंटरटेनिंग भी हो रहे हैं, और जो मन की बात है वो भी कह रहे हैं और एंटरटेनिंग भी हो रहे हैं. तो एक बहुत वो एक इंडिया में ऐसा लगता था ना कि आर्ट फिल्म और एंटरटेनिंग फिल्म ऐसे बटा हुआ है. बट मार्टिन स्कॉर्सेजी का एक कोट था बहुत फेमस, जो कॉलेज में हम लोग को बताया गया था कि व्हेनेवर आई एम मेकिंग अ फिल्म आई एम द फर्स्ट ऑडियंस ऑफ दैट फिल्म. कि मुझे ये फिल्म अच्छी लगेगी क्या, मुझे इस कहानी में मज़ा आ रहा है क्या. तो वो थोड़ा एक इंडिया में डिवाइड ऐसा दिखता था. कम फिल्में आती थी, मुन्ना भाई आ गई, दंगल वंगल, ऐसी कुछ फिल्में आ गई, शोले आ गई, लगान आ गई, कि क्राफ्ट वाइज आर्टिस्टिकली भी जीनियस हैं और एंटरटेनमेंट क्वेश्चन में भी जीनियस हैं. तो वो जो एक गैप दिखता था ना, वो टीवीएफ ने वो फिल किया. पंचायत आप देखो, गुल्लक आप देखो. तो हमारा कोर एक तरह से वही था कि वी हैव टू मेक स्टोरीज जिसमें हम जेन्युइनली बिलीव करते हैं, हमने उन कहानियों को देखा, और दूसरा जो भी उस कहानी को देखे वो उससे रिलेट करे, वो एंटरटेन हो, और क्राफ्ट और जो आर्टिस्टिकली जो स्टैंडर्ड होना चाहिए वो तो फुलफिल हो ही. पर झगड़ा नहीं होता था politics. बहुत बहुत सर, एक एक जोक के लिए दिन दिन भर लड़े हम लोग. अच्छा. एक एक जोक के लिए दिन भर बैठ के बहस हुई है कि ये जाएगा कि नहीं जाएगा. तो अगेन एक कोर ऑफ टीवीएफ जो भी बडिंग यंग रूम्स हैं, बिकॉज अगेन जैसा बंधु ने कहा ना कि यू डोंट बिकम ग्रेट अलोन, यू बिकम ग्रेट विद अ टीम. जो यूएस में जूस के बारे में कोट्स है ना कि वन जू डज नॉट बिकम रिच, इफ वन जू बिकम्स रिच ही मेक्स 200 अदर जूस रिच विद देम. तो ये कल्चर जो है ना, ये क्रिएटिविटी में भी होना बहुत जरूरी है, जो टीवीएफ ने हमको सिखाया कि आप अकेले कुछ नहीं करते, अकेला चना बाहर नहीं फोड़ता, हिंदी में कहते हैं ना. तो आपको एक कमरा चाहिए, और जो वो कमरा आपने 5 लोगों का 8 लोगों का 20 25 जितने लोगों का बनाया, अगर 200 लोग उस जोक पे नहीं हंस रहे, 200 लोग को वो ड्रामा मोमेंट सही नहीं लग रहा, तो आप आगे नहीं बढ़ेंगे. यू विल फर्स्ट सेटिस्फाई ऑल द 20 पीपल सिटिंग इन दैट रूम. आप 20 को सेटिस्फाई नहीं कर पा रहे, आप 2 लाख लोगों को कहाँ सेटिस्फाई कर लोगे, कहाँ से हंसा लोगे. तो पहले तो आप रूम को जीतो अपने. तो हमारे में वो एक कल्चर एम्बाइब्ड है टीवीएफ में कि आपको पहले अपने रूम को खुश करना, फिर ऑटोमेटिकली आप लोगों को लोगों को खुश करना. सुपर. आई थिंक बट एक जो चीज़ थी जो इंटरेस्टिंग कहानी आनंद ने नहीं बताई, तो जब हमने आनंद का एक्सेंट सुना और इसने बोला कि इसने मॉन्टी पाइथन देखा, तो मैंने बिलीव नहीं किया. मैंने कहा नहीं नहीं, आई डोंट थिंक दैट इज टेलिंग द ट्रूथ. ये तो अपने जैसा ही है, इसने कुछ देखा नहीं है, ये हमें इंप्रेस करने के लिए साउथ पार्क और मॉन्टी पाइथन बोल रहा है, ये तो बिल्कुल ठेठ बिहारी एक्सेंट लेकर आया. बट हमें लगा कि हाँ शायद ये एडजस्ट हो जाएगा, और आई थिंक ये आया था. और हमारे ऑफिस के दरवाजे खुले रहते थे इसलिए क्योंकि दरवाजा ही नहीं था. नहीं मान कार्तिक को ये बात पता है. तो ये आए, बोले कि हमें कुछ लिखना है. तो मैंने कहा लिखो फिर. तो बोला अरे सर, तो सब घबरा जाते हैं. आज भी टीवीएफ में यही कल्चर है, कोई बाहर आ गया रिसेप्शन बोलता है सर मुझे लिखना है, तो वहीं पर हमने एक टेबल चेयर लगा रखा, बोला बैठो और लिखो. ठीक है. तो लिटरली मतलब हाँ, मतलब ट्रस्ट मी, आई थिंक फॉर ऑल द राइटर्स आउट देयर, आई ट्रूली बिलीव दैट राइटिंग इज द मोस्ट ल्यूक्रेटिव जॉब टुडे. इट्स जस्ट दैट लॉट ऑफ पीपल थिंक दे आर राइटर्स बट दे आर नॉट. ठीक है. बट नथिंग कैन पे यू मोर देन राइटिंग. ठीक है. एंड इट इज अ वेरी टफ जॉब. सो लाइक फिल्म, लाइक इट्स इजी टू मेक अ फिल्म बट इट्स डिफिकल्ट टू मेक अ गुड फिल्म. इट्स इजी टू राइट बट डिफिकल्ट टू. तो और ये फिर इनका एक, तो ये बोले फिर मैंने एक डेस्कटॉप था हमारे पास, तो बोला इसने बोला कि सर मुझे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस यूज़ करने नहीं आता है. तो मैंने कहा भाई, तो मैंने कहा कि साक्षर तो है ना, तू पेन चलाने आता है. बोला हाँ सर. तो फिर ये लो डायरी और इस पे लिखो. तो इसने पहला स्क्रिप्ट हार्ड कॉपी लिखा था हैंड से अपनी खुद की डायरी में, और उसको बाय द वे वो लिखा था उस दिन जिस दिन ये आया था, बट बनने में 3.5 साल लगे. और तो आई थिंक वो इंटरेस्टिंग जर्नी आनंद की, और
इन हर इंसान का एक वॉइस होता है, इनका जो सेंस ऑफ ह्यूमर था वो थोड़ा डिफरेंट था, तो वो कई बार होता था, लेकिन हमारे यहाँ वही है कि इसीलिए से मास कम्युनिकेशन बोलते हैं और क्लास कम्युनिकेशन नहीं बोलते हैं, क्योंकि आई थिंक इट हैज़ टू वर्क फॉर द मेजॉरिटी. एंड यस, देर आर सर्टन स्टोरीज विच आर वेरी पर्सनल, देर आर सर्टन नीच स्टोरीज ऑल्सो, बट आई थिंक वन नीड्स टू नो. आई थिंक आपको पता होना चाहिए कि हाँ ये कितने लोगों तक, कितने लोग इसे अप्रिशिएट कर पाएंगे, कितने लोग नहीं कर पाएंगे, इसकी क्लैरिटी आई थिंक हम लोग, और वो दे आर द वंस हु हेल्प्ड अस फॉलो द कंपस. ये वैभव बहुत ब्रूटल हैं, ये इन्होंने पिक्चर्स टू डायरेक्ट किया, आई होप यू गाइस हैव सीन इट, फाइनली पिक्चर्स टू आ गया है, सो प्लीज बिग राउंड ऑफ अप्लॉज बिकॉज ऑफ हिम इट हैज हैपेंड. एंड ही इज वेरी परफेक्शनिस्ट, ये इतना ब्रूटल फीडबैक देते हैं कि मेरा भी खून खोल जाता है कभी कभी, तो वो वैसा हमारे यहाँ काफी है कि बात बड़ा. So I guess to make a successful show, you need a team, you need people, and you need a kadai जिसमें घोट-घोट के सब, lot of झगड़ा हो, बहुत सारी चीजें हो, and then you know work in a team. I think that's very important. Vipul, आपकी story important है क्योंकि आपने एक और पक्ष देखा, तो आप बताइए कितना तंग किया इन लोगों ने? Actually तंग बिल्कुल नहीं किया है, और मैं पहले की बात बहुत कम करूँगा कि वो बहुत लंबा अरसा था, लेकिन कोविड के ज़माने में that was the time when I was got myself familiar with TVF. और मैं जितना देख रहा था मुझको लगता है ये लोग कर क्या रहे हैं यार, जितना पैराडाइम, जितना भी स्ट्रक्चर है, जितना भी कुछ मैंने सीखा है, ये सब तोड़ रहे हैं और वो फिर भी वर्क कर रहा है. एंड दैट गॉट मी रियली वेरी क्यूरियस, ये लोग कर क्या रहे हैं, और मुझको, और जितना मैं देख रहा था मुझको उतना अच्छा लग रहा था, एंड आई वॉन्टेड टू बी पार्ट ऑफ द टीम हु इज क्रिएटिंग दिस स्टफ. और जैसे प्रेरणा बता रही है कि उनको बहुत वक्त लगा TVF में आने के लिए, ये जिंदगी मेरे जिंदगी का सबसे बड़ा टफ टेस्ट था. इट ऑल्सो टुक मी ऑलमोस्ट 7 months काइंड ऑफ स्पीक टू अर्णव, स्पीक टू शरी, स्पीक टू विजय, स्पीक टू एवरीबडी, गिव एन असाइनमेंट, एंड यू नो एक्चुअली पास दैट टेस्ट टू बी पार्ट ऑफ TVF. और तब जाके दो चीजें मुझको बहुत समझ में आई. एक तो अर्णव अक्सर कहते हैं इट्स ए टीम स्पोर्ट, अभी आपने सुन भी लिया है, वो दो वर्ड अक्सर बोला जाता है कि इट इज नॉट, एक किसी की एक की तूती नहीं बोलती, वहां पे एक टीम काम कर रही है. और दूसरी चीज जो मुझको समझ में आई, कहानी कहने की वजह. अगर आप कोई भी कहानी लेते हैं और जब हम लोग कहीं भी पिच करने जाते हैं, तो उस कहानी कहने की वजह को जो बताते हैं, कई बार कहानियां वहीं बिक जाती हैं. वो इतना, और सम ऑफ आई हैव हर्ड दीस जेंटलमैन स्पीक अबाउट द नीड टू टेल दैट स्टोरी, दैट इट इज सो कंपेलिंग एट टाइम्स, दैट यू नो एट टाइम्स आई हैव सीन इन फ्रंट ऑफ माय आईज दैट यू नो प्लेटफॉर्म्स हैव रेज्ड देयर हैंड इन द थर्ड लाइन ऑफ नरेशन, आई वांट दिस. सो दैट इज व्हाट आई रियलाइज्ड, यू नो कहानी तो अच्छी होनी ही चाहिए, लेकिन उसके पहले थोड़ा देख के कि दुनिया में क्या हो रहा है, देश दुनिया में क्या हो रहा है, द रीजन टू टेल दैट स्टोरी व्हेन दैट बिकम्स कंपेलिंग. And when you back it up with a good story, that pitch kind of sails through like this. So those were one of the earlier learnings that I had at TVF, and it has been a fantastic journey so far. So, Vipul says we have also learned a lot because he's had 1.5 decade of experience in television shows. और कई बार ऐसे बहुत नए लोग बोलते हैं अरे television तो ये था, but मुझे लगता है कि like when I talk to Ekta ma'am, when I talk to some of the Vipul sir, Vijay sir, who has been in television and broadcasting, I think there is so much learning there to make shows which will go on for 500 episodes and the story will keep on engaging you. I think samay change hota hai, to purani learnings mein se kya lena hai, nahi lena hai, but utna hi hota hai, but har, to us medium se humne bahut seekha hai. Vipul sir has shared his knowledge of how to continue the story for so many episodes and time. And yes, and I think we met, inka accent bang on hai, family of, वैसे अभी हमारे यहाँ बहुत different accent वाले हैं, काफी विदेशी accent. We have people who have worked in LA and coming, but Vipul sir, I think we have a common, I think your relative, Ravi was yes, a relative sir, who edited videos like Emotional Attyacharge. So that's how we know each other. And this guy, Ravi used to edit my builder wale AVs also, and he used to edit some of the sketches also that we did. So to is tarah se. So Arnab, as an outsider who's seeing TVF from an outside perspective,
प्रोसेस क्या है, मतलब अगर कहानी जरूरी है आपके दिमाग से आए या इनके आए, हाउ डज एन आइडिया कम एंड हाउ डू यू टेक इट टू अ प्लेटफॉर्म, दैट होल जर्नी, इफ यू कैन एलैबोरेट अ लिटिल बिट ऑन दैट जर्नी, आप कैसा ये मतलब वो रॉकेट साइंस क्या है? आई थिंक आई विल गिव द माइक टू वैभव एंड अनंत टू स्पीक मोर ऑन दैट, बट आई थिंक इन नटशेल व्हाट आई हैव टू शेयर इज दैट लाइक यू सेड इट्स अ क्यूट टीम स्पॉट. I met amazing people, Amit Gulani, who was director of Pictures Season 1, Vishwapati Sarkar, who wrote From Rowdies to Permanent Roommates 1, Pictures 1, so I think these two, three people came, Anand, Deepak, the director of Panchayat, and also the literally the first YouTube star. Deepak is the guy who played Raghu and Rajiv in Spoof of Rowdies, which was the first video which went viral in 2012. Him, Nidhi Bisht, who was again part of our founding team, who was from Delhi, again an ex-lawyer and then wanted to be an actor, or Manvi or Nidhi Singh. So we all sat together and there was no common thing that we would excite. And it can happen that someone's personal experience came, but I think if everyone thinks that yes, yes, हमने भी सुना है. और इसमें वक्त कितना लगता था? एक दिन पे हो जाता था? I think ये तो चाय पे भी हो जाता है. I think एक छुट्टा ब्रेक में भी आपको पता लग जाता है कि हाँ यार ये बात. तो मुझे लगता है कि वो उसको बैलेंस करना, एंड बिकॉज मोस्ट ऑफ अस आर इंजीनियर्स एंड नाउ हाफ ऑफ द कंपनी इज ऑल्सो फ्रॉम आर्ट्स बैकग्राउंड, कॉमर्स, एवरीथिंग. सो वी गिव अ लॉट ऑफ इम्पोर्टेंस टू ऑल वॉइसेस एंड देन वी जेन्युइनली ट्राई and appreciate it, and फिर उसमें निकलता है तो फिर पता लग जाता है. तो ऑब्जेक्टिव इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, कि किसी आइडिया को सिर्फ उसके मेरिट पे जज कर पाना बड़ा मुश्किल भी है. हम इंसान हैं, हम सब कॉग्निटिव बायस से सफ़र करते हैं, तो कुछ चीज़ें हमें अच्छी लगती हैं, कुछ बुरी लगती हैं, बट कैसे हम किसी चीज़ को उस चीज़ के लिए अप्रिशिएट कर पाएँ, ये हम कोशिश करते हैं टू सम एक्सटेंट. लाइक विपुल सर सेड दैट हाउ वी चूज रेस्ट, कैसे हम फ्लश करते हैं. बट उसके बाद क्या होता है? आइडिया पसंद आ गया, ब्रेन स्टॉर्मिंग होगी, वॉट इज द प्रोसेस आफ्टर दैट? सो जब हम लोग एक छोटी टीम हुआ करते थे, प्रिंसिपली इट वॉज अबाउट एक दूसरे को हंसाना, और जब एक जोक आता था तो कोई उसका वन अप लेके उससे अच्छा एक जोक लेता था, तो और हम सब एक साथ बैठ के वो चीज़ें देखते थे जो हम सबको अच्छी लगती थी. तो मॉन्टी पायथन, साउथ पार्क का जिक्र हुआ, SNL, जसपाल भट्टी, तो ऐसे चीज़ों को देख देख के हमने सीखा, साइनफील्ड, फ्रेंड्स एंड मेनी अदर थिंग्स. तो अलग अलग बैकग्राउंड से ला के हम लोगों ने इंडियन ऑडियंसेस के लिए कुछ नया देने की कोशिश की. तो इंटेंशन वही था कि जो फिल्म इंडस्ट्री डिमांड नहीं मीट कर पा रहे थे वो हम लोग फुलफिल करने की कोशिश कर रहे थे, और हमको भी एट द एंड ऑफ द डे फिल्म मेकर्स ही बनना था. तो जब आइडियाज़ जैम होते हैं, इट्स मोस्टली अबाउट बीइंग ट्रू. और TVF में एक बहुत ही डेमोक्रेटिक प्रोसेस है, सब लोग अपना फीडबैक देते हैं. आज तक एक इंटर्न जब ज्वाइन करता है उसका फीडबैक उतना ही वैल्यूएबल होता है जितना एक सीनियर आदमी. तो हम सबका फीडबैक सुनते हैं, और क्योंकि लोग अलग अलग बैकग्राउंड से आते हैं, हम लोगों को लगता है कि पहले जनरेशन 10-20 साल के हुआ करते थे, लेकिन अभी 5 साल से कम हो गया हर एक जनरेशन. तो हम लोग पिछले जनरेशन से हैं, तो आज की वॉइस, आज की सेंसिबिलिटीज़ क्या है, उसके साथ इन टच रहने के लिए नए लोगों के साथ और नए जॉइनीज का ओपिनियन सुनना, तो ये सारी चीज़ें बहुत इम्पोर्टेंट हैं. तो आनंद, थोड़ा बताइए कि अगर जैसे नए लोग आते हैं वो अलग माइंडसेट से आते हैं, सो इज इट नॉट डिफिकल्ट टू यू नो एक्सेप्ट व्हाट दे आर सेइंग? एंड यू नो द डिफिकल्टी जो मुझे फेस होती है वो ये होती है कि कई बार ना अच्छी राय में कई ऐसी राय होती हैं जो बेकार की राय होती है, या दे आर थिंग्स फॉर द सेक ऑफ सेइंग थिंग्स. तो वो सफाई कैसे होती है कि यू नो दिस इज रिलेवेंट? सर, दैट कम्स विद एक्सपीरियंस. वो फिल्टर आपको विद डूइंग अ लॉट ऑफ वर्क. एक हम लोगों के लिए लर्निंग प्रोसेस में जो TVF फिल्म स्कूल है हमारा, और उस फिल्म स्कूल का जो सबसे अच्छा फीडबैक मैकेनिज्म था ना, एक तो जो आसपास लोग देख रहे हैं वो देख ही रहे हैं, यूट्यूब कॉमेंट सेक्शन. आई कैन नेवर थैंक यूट्यूब कॉमेंट सेक्शन इनफ. और नॉट जस्ट आर TVF's YouTube कॉमेंट सेक्शन, मैं
सबके कमेंट, जब मैं जब हम लोग रेगुलरली यूट्यूब पे वीडियोस बनाते थे तो उस समय जितने बड़े यूट्यूब चैनल्स थे, इंडिविजुअल क्रिएटर्स थे, भुवन बाम, अमित बंडाना, AIB, मोस्टली सेन, जितने लोग हैं, हम लोग सबके कमेंट पढ़ते थे बैठ के। अपना तो पढ़ते ही थे सारा, बाकी सबका सब कुछ पढ़ते थे। तो कॉमेंट सेक्शन इज अ विंडो इन पीपल्स ब्रेन कि लोगों के दिमाग में क्या, वो जो टाइप करते हैं, वो दिमाग में जो चल रहा है वो टाइप करते हैं। तो इट्स सच अ ब्यूटीफुल प्लेस टू बी। वहाँ पे आप कहेंगे आपकी गाली गलौज बहुत होती है, होती वो कहाँ गाली गलौज नहीं होती, घर में मोहल्ले में भी होती है। तो आप कंकड़ में से चावल निकालते हैं। हाँ, तो आप बुरी चीज़ें सिर्फ देख के दूर नहीं भाग सकते हो, वहाँ पे बहुत सारा अच्छी चीज़ें हैं, बहुत अच्छे अच्छे फीडबैक्स हैं। कई बार लोगों ने प्लॉट दिया हुआ है, कई बार लोगों ने कहानी का आगे का ये दिया हुआ है और हमने यूज़ किया है। कई बार हमने स्केचेस बनाए हैं कॉमेंट सेक्शन के आइडिया से कि अगला ये वाला बनाओ ना, हम लोग अगला वही बनाते थे। तो जो एक YouTube कमेंट सेक्शन की जो दुनिया थी ना, वो बहुत अच्छी दुनिया, और इसीलिए वी कैन नेवर थैंक YouTube एनफ फॉर बीइंग द काइंड ऑफ मीडियम दैट इज सो डेमोक्रेटिक। इतना अच्छा लाइक डिसलाइक का सिस्टम था, कमेंट का सिस्टम था, आप पढ़िए, आप समझिए क्या आपने अच्छा किया, क्या आपने गलत किया सबका, और लाइव फीडबैक था कि आपने 10 दिन मेहनत करके आज वीडियो रिलीज किया और आज शाम को बैठ के वीडियो अच्छा हुआ तो शाम को दोस्तों के साथ बैठो, मजे कर रहे हो, कमेंट सेक्शन पढ़ रहे हो। तो ये एक हमारी एक्टिविटी होती थी बैठ के कमेंट पढ़ना, या आगे 6 लोग बैठे और ये बोला था ना वर्क करेगा, देख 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 कमेंट में आ रहा है ना, तो वो बहुत एक सेटिस्फाइंग और बहुत अच्छा एक्सरसाइज हुआ करता था। तो वो एक बहुत सी चीज़ है। और अभी फिलहाल जैसा बंधु ने कहा, अभी भी सिस्टम वही है, शोज में भी वही सिस्टम है हमारा कि आप कोई भी आइडिया लेके आता है, बीट एन इंटर्न, बीट सीनियर मोस्ट मेम्बर, एंड सारे सुनते हैं, सारे उसको डिस्कस करते हैं कि क्या आइडिया पे चलो अच्छा एक्साइट लग रहा है, पर क्या इसमें 25 एपिसोड है, क्या इसमें 2 सीजन का ट्रैक दिख रहा है, क्या हमें आर्क दिख रहा है, क्या हमें आगे कहानी दिख रही है। तो वो विद एक्सपीरियंस विद टाइम वो चीज़ें समझ में आने लग जाती हैं, तो वो आ जाता है हम लोगों को। और फीडबैक्स कई बार मुझे लग सकता है कि ये फीडबैक जस्ट फॉर द सेक ऑफ फीडबैक है, बट जब आप उसके पर्सपेक्टिव से सोचते हो तो लगता है कि नहीं नहीं यार, शायद ये बंदा सही कह रहा है। तो फिर क्या तरीका है कि मैं ऐसा, क्योंकि ये भी मेरा ऑडियंस है जो जो फीडबैक दे रहा है फॉर द सेक ऑफ फीडबैक, वो भी मेरा ऑडियंस है, तो मैं ऐसा कहानी में क्या करूँ या क्या ऐसा एलिमेंट डालूँ कि फॉर द सेक ऑफ फीडबैक ये फीडबैक दे ही नहीं पाए, इसको मजा ही आया वहाँ पे। तो लिसनिंग टू एवरीबडी इज वेरी इंपॉर्टेंट इन द होल क्रिएटिव प्रोसेस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नो, दैट्स अ बिग लर्निंग बिकॉज इट्स अ रेयर थिंग एज वेल। विपुल जी, आप बताइए थोड़ा सा, यू कम फ्रॉम अ फॉर्मेट विच इज अ लॉन्गर फॉर्मेट, केओस है, बहुत सारी चीजें हैं, सो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन दैट फॉर्मेट एंड व्हाट यू आर डूइंग इन TVF? देखिए, टेलीविजन में आप हमेशा सेकेंड गेस करते हैं, यू ऑलवेज सेकेंड गेसिंग, यू नो बडी हैज लिव्ड दैट लाइफ। यहाँ पे द राइटर्स और द टीम दैट यू हैव, जितना वो अपने लिव्ड एक्सपीरियंस से कहानी कहते हैं, दैट इज द कोर डिफरेंस। फिर आपके पास एक एक यार्डस्टिक होता है, एक धारा होती है कि अच्छा मुझको ऐसी कहानियाँ कहती हैं जो कि सच्ची हों, जो कि रियल हों, और वहाँ पे आपके पास कुछ रहता नहीं है, आप हमेशा सेकेंड गेस कर रहते हैं, और आपके पास रेटिंग्स जो आती है वही आपका मापदंड होता है कि अगर ये तुर्रा लग गया तो आप इस तुर्रे पर आगे भाग जाइए, और यहाँ पे आप रियलिटी के साथ हमेशा डील कर रहे हैं। दूसरी चीज जो है कि वहाँ पे जो स्पेस जो कहानी का है ना, बहुत नॉन स्पेस से आप कहानी कहते हैं, आप ये जानते हैं। जो TVF में जो मुझको बहुत अच्छा लग रहा है, जो मुझको सीखने को मिलता है, इज यू ऑलवेज एक्सप्लोरिंग अ स्पेस। जब सब कोई कह रहे हैं कि आप नए बच्चों की भी बातें सुन रहे हैं, नए लोगों की भी बातें सुन रहे हैं, 4 लोगों की भी बातें सुन रहे हैं, तो आप एक कहानी को एक स्पेस में एक्सप्लोर करने की जो जज्बा है ना, वो बहुत अच्छा है, वो बहुत ही अच्छा है। आप ये नहीं सोच के आते कि मैं सीनियर हूँ और इस कहानी को मैं जानता हूँ, इसको ऐसे ही कह सकते हैं। जब आप 4 बात सुनते हैं, 4 लोगों की बातें सुनते हैं, और आपको लगता है अच्छा ये आइडिया एक्सप्लोर करके देखा जा सकता है कि वो कहानी फिर वहाँ कहाँ जाती है। ये दो चीज़ें जो है ना, मुझको लगता है कि एक फ़र्क भी देती है, और आपको एक क्या कहते हैं, आपको एक स्तंभ भी देती है जिसके इर्द गिर्द आप कहानी बुन सकते हैं। सुपर सुपर। प्रेरणा, कमिंग टू यू, सो वी जस्ट हैड अ सेशन इन फ्रेम्स, जहाँ पर बहुत सारे डायरेक्टर्स आए थे, श्रीराम राघवन, हंसल मेहता, सुधीर मिश्रा, सब लोग आए थे। बट व्हाट वी फेल्ट इन दैट पैनल वाज, एंड ये हम सबका मतलब मेरा पर्सनल है कि वहाँ फीमेल डायरेक्टर्स नहीं मिल पाई हमें, हमने बहुत कोशिश किया। तो जस्ट टेल अस योर एक्सपीरियंस एज अ यू नो अ क्रिएटर इस दुनिया में, इस TVF की दुनिया में, व्हाट इज योर एक्सपीरियंस? मतलब अगर आपको टोक्यो जाने का मौका मिले तो आप टोक्यो जाएंगे कि यहीं रहेंगे? मैं तो यही रहने वाली। इंडिया की बेस्ट डायरेक्टर तो फीमेल ही है, जोया अख्तर। हाँ, मैं यही से शुरू करने वाली थी एक्चुअली।
बट सर ने बोल दिया प्लीज. मुझे लगता है बहुत वी हैव अ लॉट ऑफ गुड फीमेल क्रिएटर्स डायरेक्टर्स प्रोड्यूसर्स अभी ऑस्कर जीत कर आए हैं तो ऐसा नहीं है कि नहीं है. शायद कुछ टाइम लग गया आने में वॉइस ढूंढने में मे बी बट जब व्हेन विमेन आर टेलिंग देयर स्टोरीज दे कम फ्रॉम अ वेरी सेफ स्पेस. आई वुड से इंग्लिश विंग्लिश इट कम्स फ्रॉम अ वेरी सेफ स्पेस राइट योर व्हेन विमेन राइट विमेन और व्हेन विमेन राइट मेन व्हेन दे डायरेक्ट उनके कैरेक्टर्स बहुत शार्प होते हैं लाइक वल्नरेबल भी उतने होते हैं जितने स्ट्रांग होते हैं. उन्हें भी गुस्सा आता है वो भी बहुत मस्तीखोर होते हैं. और TVF में यही लर्निंग रही है कि जो अभी बात कर रहे हैं सभी रिलेटिबिलिटी की मुझे लगता है वो आप जब एक रूम को नरेट करते हैं आपको तभी समझ आ जाता है जितने भी आपके जब आप राइटर्स के साथ डेवलप कर रहे होते हैं एक सीरीज़ को तो बहुत ज़रूरी है कि अगर आप कुछ एक इनसाइट दे रहे हैं तो अगर तीन लोग उस रूम में बैठे हैं और जब आप लिख रहे हैं उस चीज़ को तो वो तीनों उस चीज़ से कनेक्ट करें. क्योंकि अगर वहीं पे मेरा रूम डिवाइडेड है 2:1 या 1:2 कि एक ही बंदा सिर्फ रिलेट कर पा रहा है अगर तीन लोग के बीच में एक बंदा रिलेट कर पा रहा है तो अगर हम बड़ी परसेंटेज में देखेंगे तो नहीं कर पाएंगे लोग रिलेट राइट. एंड आई थिंक दैट्स वेरी इम्पॉर्टेंट टू फर्स्ट फाइंड अ स्पेस व्हाट यू वांट टू से एंड देन से इट विद लाइक विद फुल परफेक्शन. एंड आई थिंक विमेन दे लाइक दे आर मोर पैशनेट बहुत बहुत अटैच्ड हो जाती हैं हर चीज़ के साथ तो मुझे लगता है इसलिए शायद थोड़ा समय लगता है बट ऐसा मुझे नहीं लगता कि कम है. मुझे लगता है काफ़ी है और जितनी है वो अपनी बात बहुत सही से बोल रही हैं. मोर पावर टू यू अर्नब. एक ये मेरा पर्सनल सवाल है एंड आई थिंक एवरीबडी एल्स विल एग्री रिजेक्शंस. सो यू नो So actually I'm going to ask two questions in one. One is, you know, how do you handle, तो आपने 20 लोगों ने एक चीज ओके की, सब कुछ किया, you know, powered, and then you go to an outside guy who's not as passionate as you, who maybe doesn't understand your world as much as you do. आपने उसको मतलब शायद 4 हफ्ते 4 महीने 4 साल से बैठ के उसको पकाया. There are times when, you know, one person has worked on something for 3, 3.5, 4 years or 5 years, and then you come up with a product. But when you pitch it to a platform or whatever, so how do you handle the rejection? How do you handle that? And the second was that how did Panchayat and Gullak happen? So I think rejections, मुझे लगता है कि दो तरह की scripts होते हैं, good और unfinished. मुझे लगता है कि हम उन पे काम करना बहुत ज़रूरी होता है. एक तो मुझे लगता है कि now the good thing for all of us today, touchwood, and I think we have to thank all the people, right from somebody who invented internet to, you know, telco companies to people at Canon who came up with digital cameras. I think there's a lot of, so infra in general has enabled all of us to actually take out our OnePlus phone and shoot 4K in 72 FPS and put it and edit it and put it out. तो ये तो आई डोंट नो इफ देर आर पीपल इन दिस रूम हु हैव डायरेक्ट कॉन्ट्रीब्यूटेड टू दैट बट ऑल ऑफ अस टूडे हैव दिस एक्सेस विच इज़ अ फिनोमिनल थिंग एंड आई हैव बिन अ पार्ट ऑफ द वर्ल्ड वेयर दे डिड नॉट एग्जिस्ट. मैगजीन होता था और आप मैगजीन बड़े महंगे होते थे और फिल्म पे जब शूट होता था तो आपको गिन के खर्च करने होते थे तो रीटेक्स आप बहुत नहीं ले पाते थे. अभी तो आप कितना भी ले सकते हैं. तो मुझे लग रहा है कि वो चीज़ हुई है. इंस्टाग्राम पे लोग फिल्में बना रहे हैं आई थिंक तो आई थिंक बहुत है. मुझे ऐसा लगता है कि गेम बड़ा हो जाता है. मुझे लगता है कि अब एज एन एवरेज पर्सन वांटिंग टू किक स्टार्ट देयर क्रिएटिव करियर आल्सो दे डोंट हैव एज मेनी रीजंस टू कंप्लेन एज 10 years बैक. देन अगेन आवर पेरेंट्स वुड हैव हैड मोर रीजंस टू कंप्लेन. तो आई थिंक वो तो बाय लॉ ऑफ कैपिटलिज्म एंड नेचर हम बहुत अच्छी जगह हैं. आपको अगर एक शॉर्ट फिल्म आज बनानी है तो आपको लिटरली एक फ़ोन खरीदना भी नहीं है. आपके खुद के फ़ोन में शायद होगा 2K शूट करने वाला और आपको एक्टर्स चाहिए राइटर्स चाहिए आप कर सकते हो. तो स्टार्ट करना बहुत आसान है. जब आप स्टार्ट करने के बाद आई थिंक वही मैं बिलीव करता हूँ कि कुछ चीज़ें नाउ वी हैव लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटी. आई थिंक एवरी प्लेटफॉर्म एवरी वी हैव मोर पीपल वॉन्टिंग स्टोरीज टू बी मेड.
लीनियर मीडियम में 9 बजे अगर सैटरडे को एक ही शो आ सकता है, बट नॉन लीनियर मीडियम में उस 9 बजे आप उस प्लेटफॉर्म पे जाके 36 शो चुन सकते हो. तो हमारे पास एक्चुअली वी लिव इन अ वेरी अबंडेंट अपॉर्चुनिटी वर्ल्ड. व्हाट आई थिंक वी रियलाइज, और मैं भी बूढ़ा हो गया हूँ, मेरा 40th बर्थडे हुआ अभी, तो शायद मैं अब होता ना ऐसे, और आई बिकम अ फादर, सो आई स्टार्ट सीइंग कि अच्छा ये यंगर लोग क्या कर रहे हैं. आई थिंक नाउ वी आर नॉट गिविंग इनफ टाइम टू एक्चुअली, सो वी हैव गॉन फ्रॉम अ प्लेस वेयर वी हैड नो अपॉर्चुनिटी. 10 साल वेट कर रहा है एक एक्टर, राइटर, डायरेक्टर, कैमरामैन, एडिटर एक अपॉर्चुनिटी के लिए, वर्सेस एक दिन में 10 अपॉर्चुनिटी मिल रही है. सो आई थिंक ये पेंडुलम स्विंग हुआ है, और इसके बहुत फायदे हैं और कुछ नुकसान भी हो जाता है कि हम बहुत जल्दी में होते हैं. बट स्टोरी टेलिंग इज टफ, इट टेक्स टाइम, इट इज, इवन इफ इट इज बिकम फास्टर, इट इज स्टिल वन ऑफ द स्लोअर प्रोसेसेस. मैं वही एक एग्जाम्पल देता हूँ कि आपके पास लकड़ी है या फिर आप कारपेंटर हैं, इसकी क्लैरिटी नहीं है बहुत सारे लोगों में. और स्क्रीन राइटिंग इज़ अ क्राफ्ट, फाइंडिंग स्टोरीज इज नॉट. इवन इफ आई टॉक टू द ऑटो ड्राइवर हु आर गोइंग विथ, ही माइट कम अप विद अ ग्रेट स्टोरी एंड इट माइट मूव अस, बट दैट डजंट मीन दैट इफ वी पुट अ फाइनल ड्राफ्ट इन फ्रंट ऑफ हिम और इवन इफ वी गिव अ राइट डायरी एंड पेन, ही विल राइट अ प्रॉपर स्क्रीन प्ले फॉर दैट. एंड आई थिंक दिस इज अ बिगेस्ट sort of thing, and I was watching Screenwriters Guild do amazing sessions every year, and I keep, jab jis saal main ja bhi nahi paata to main videos dekhta hu. Wahan pe Amir sir ne ye baat boli thi ki isse as a profession seekhna bahut zaruri hai. Isme hamare yahan log kya karte hain, bahut sare milte hain, bolte hain sir mere paas kuch lakdi hai bahut amazing, but aapke paas lakdi hai, aapke paas aujar nahi hai usko sofa banane ke liye, usko chair banane ke liye. स्क्रीन राइटिंग और डायरेक्शन और सम ऑफ दीज क्राफ्ट आर क्राफ्ट नॉट कमिंग फ्रॉम द हार्ट, दे आर एक्चुअली समथिंग दैट यू हैव टू सिट ऑन द टेबल, प्रैक्टिस एंड बिकम बेटर. सो कहानी कहीं से भी आ सकती है, आप बेटर स्क्रीन प्ले राइटर तब हो जब आप कोई भी कहानी लो, आप अपने छेनी हथौड़ी निकाल करके और घसने वाला निकाल करके उस लकड़ी का एक बढ़िया फर्नीचर बना दो. और वो फर्नीचर सेम भी नहीं होता है, हम जिस चेयर पर बैठे हैं आई एम श्योर दैट चेयर डिजाइन इज डिफरेंट दैन दिस चेयर डिजाइन. Versus, I'm sure all of us have in our lifetime would have seen 100 to 200 designs of chair and sofas and tables. They're all different. They all have the personality of one screenplay writer from the another. But they're all balanced. They're all comfortable. There are certain things of a chair which you can't change. That is the structure part. That is the craft part of making a. So that's what I'm saying ki kai baar log writing ko painting se mat confuse karo. I think carpentry is a better word for that. Anybody can give you a wood. बट यहाँ पे अक्सर ऐसा होता है कि लोग बोलते हैं सर मुझे डीएम आते हैं, सर मैंने एक बड़ी कहानी सोची है, ये कहानी आपको, तो वो कहानी है, वो स्क्रीन प्ले या स्क्रिप्ट नहीं है. तो मैं वही बोल रहा हूँ कि डिफरेंस बिटवीन दिस परसुइंग डायरेक्शन एज अ प्रोफेशन, इसको करने में जितना टाइम लगता है उसमें आप एनी वे आप रिजेक्शन प्रोसेस तो भूल ही जाओगे. रिजेक्शन होता क्या है अगर आपने कुछ सीखा नहीं, जैसे कि, और मैं इसीलिए साइंटिस्ट को बहुत प्रेज करता हूँ और सोचता हूँ कि आर्टिस्ट समटाइम्स should learn few things from scientists. Of course, they learn from each other. जब चंद्रयान फ्लॉप करता है तो बाहर आके आप बोलते हो अरे नहीं यार ये चंद्रमा ने कुछ तो हक दिया यार, मजा नहीं आया, मेरा तो बहुत सही था, परफेक्ट था मेरा. आप जाके टेबल पे बैठते हो, बोलते हो यार हमने कहाँ गलती की, वेयर डिड वी स्क्रू अप. बट कई बार मैं देखता हूँ कि हमारे ऑफिस में भी कुछ नहीं चला, अरे सर नहीं चमका सर लोगों को, अरे लोगों को नहीं चमका क्या मतलब होता है. तो आई थिंक मुझे लगता है कि, और आप जो लोग चंद्रयान बनाते हैं उससे पहले एक छोटे मोटर पे काम करते हैं, आप 10th क्लास से पहले आप ये नहीं बोलोगे कि मैं ओलंपियाड के प्रॉब्लम सॉल्व कर लूंगा. बट जो ब्यूटी एंड अग्लीनेस ऑफ दिस प्रोफेशन है कि एक कॉलेज से बाहर निकलता हुआ लड़का भी जो फिल्म मेकर करना चाहता है उसे भी लगता है कि अरे यार ये बंसाली सर क्या बना रहा है, मैं कुछ फोड़ दूंगा, बट उनको पता नहीं है तो जर्नी है दैट हैज गॉन. सो दैट इज अ, यू डोंट ज्वाइन इन्फोसिस ऑन द फर्स्ट डे एंड से कि अरे यार आई थिंक नारायण सर से काम नहीं हो पा रहा है, आई थिंक आई विल डू बेटर. बट आई एम श्योर ऑल ऑफ यू मस्ट हियर अ यंगर गाय वॉकिंग इन वर्सोवा कैफे एंड सेइंग अरे ये सही नहीं हो रहा है, मैं कुछ करके दिखाऊंगा. दैट इंटेंट इज फाइन, बट यू हैव टू डू द लर्निंग एंड दीज आर इंटेंजिबल करियर्स. देर इज नो, इफ यू से दैट यू वॉन्ट टू प्ले गिटार यू हैव टू नो हाउ टू होल्ड द कॉर्ड. आप रैंडमली किसी से नहीं मिलते हो ना, बोलते हो कि अरे सर मैं गिटार बजा दूंगा, नहीं मिलते हो क्योंकि उसमें एक क्राफ्ट है, आपको आना पड़ेगा गिटार के कॉर्ड्स. बट राइटिंग, डायरेक्टिंग, एक्टिंग सभी बोलते हैं. मैं मुजफ्फरपुर जाता हूँ या फिर रतलाम जाता हूँ या फिर कहीं जाता हूँ, सर मैं डायरेक्ट करना चाहता हूँ, सर मैं एक्ट करना चाहता हूँ, क्योंकि वो इंटेंजिबल क्राफ्ट्स है.
इंटेंजिबल प्रोफेशंस हैं उसका कुछ, बट दे आर एक्चुअली मोर डिफरेंट, आई कंसिडर देम मोर डिफिकल्ट देन रॉकेट साइंस, बिकॉज मैथ्स और ये सारी चीजें तो फिर भी फाइनाइट है, ये इनफाइनाइट टैलेंट्स हैं, इनटैंजिबल करियर्स हैं, इनको सीखने में बहुत ज्यादा मशक्कत की जरूरत है। तो मुझे लगता है कि हमारे लिए तो रिजेक्शन हम काउंट ही नहीं करते, हमें लगता है कि हमें तो 5 साल तो रिजेक्ट होना ही था क्योंकि हमें आता ही नहीं था कुछ, हम कैसे सिलेक्ट हो जाए यार, ये तो बहुत ही मतलब बहुत ही कुछ इंटाइटल्ड थॉट प्रोसेस है कि मैं आया हूं कल मेरे को आता है सिर्फ पाइथागोरस थ्योरम और मैं डीआरडीओ के सामने खड़े होकर बोल रहा हूं कि अरे चंद्रयान की टीम में आपने मुझे नहीं डाला यार, कितने बेवकूफ हो आप लोग। तो दैट इज अ थिंग विच इज वेरी रॉन्ग एंड आई थिंक एज पीपल हु वॉक इन टू दिस प्रोफेशन यू हैव टू लर्न इट एंड देर इज नो स्केपिंग दैट एंड इफ यू लर्न इट तो ये रिजेक्शन क्या है, मतलब नाउ दिस सिटी आई एम श्योर यू मस्ट हैव अटेंडेड 17 सेशंस, एवरीबडी नीड्स अ ग्रेट राइटर एंड दे आर वेटिंग फॉर पेचेक्स, यू डोंट हैव राइटर हु आर विलिंग टू लर्न एंड गो थ्रू दैट प्रोसेस, यू डू दैट राइटिंग टीचिंग एंड नर्सिंग इज गोइंग टू बी द मोस्ट ल्यूक्रेटिव प्रोफेशंस इन द वर्ल्ड। But how many people have you launched in TVF as writers, directors, storytellers? I'm told over 200 people have become writers, directors, and actors at TVF. So, I'll also tell you something about TVF that बहुत सारे लोग take it as a learning ground. यहाँ सीखते हैं और फिर बाहर जाके काम करते हैं, तो maybe that's a pain for you, but I think that's a boon. I think it's not a pain. I think it's when I started and that's why I didn't name TVF as Arunabh Kumar Films. इसका नाम AKF इसीलिए नहीं है, TVF है, because this is something that comes from, there is nothing right and wrong about it. Disney is the most admired company. I'm a biggest fan of Walt Disney, Coco Chanel, and the third person Steve Jobs. Some of, it is not about that, it is the choices you make in terms of making an organization. Disney, while unhone naam apna rakha, he built an organization jahan pe 2 lakh log successful aur rich ban ke retire ho chuke. So this is something that I closer home learned from some of our in IT companies when I read of Narayan sir, when I read of TCS, Wipro, they had the vision and some of the statesmen of this country had the vision to make thousands, hundreds and thousands of people rich and successful. And when you do that, your company automatically becomes a $100 billion company. I think that is very important rather than just thinking to wo. So I think one of the things I take and I learn from this man and his team is that jab rejection mila, khud phone uthaya, tab to phone bhi nahi tha, camera khareeda aur shoot karne lag gaye. Jab kahin kuch nahi mila, YouTube pe dala. जब कोई फीडबैक नहीं देता था यूट्यूब के गंदे फीडबैक से उठा के सीखा, सो आई थिंक दैट्स अ केस स्टडी इन इटसेल्फ एंड उसके लिए आई थिंक एक जोरदार ताली तो बनती है। सो वी कम टू द पंचायत क्वेश्चन अ लिटिल लेटर। वैभव देखिए बहुत सारे लोग कहते हैं स्क्रिप्ट इज द सोल, स्क्रिप्ट इज द यू नो बैकबोन ऑफ द स्टोरी, बट मैं ये भी कहता हूँ कि कहानी जो है वो बनना खत्म नहीं होती, जब आप शूट कर रहे हो वो भी कहानी है, जब आप म्यूजिक दे रहे हो वो भी कहानी, एंड यू आर अ म्यूजिक डायरेक्टर योरसेल्फ, तो म्यूजिक का कितना योगदान है कहानी कहने में? जैसे आपने बोला कि बनाते बनाते हम लोग खुद समझते हैं हम लोग क्या बना रहे हैं, ये बहुत बार हुआ हमारे साथ। और म्यूजिक की अगर बात की जाए तो कई बार म्यूजिक एक क्रच भी बन जाता है, एक आसान तरीका जिससे आप ऑडियंस को वो फील करा सकते हैं जो आप फील कराना चाहते हैं। तो कई बार मैं खुद जितना कम म्यूजिक यूज़ कर सकता हूँ करना चाहूँगा, बिकॉज पहले जो मटेरियल है अपने खुद के मेरिट पे वर्क करना चाहिए, फिर म्यूज़िक उसको एक अलग लेवल में ले जाता है। और मेरे लिए म्यूज़िक इज़ मोर अबाउट पर्सनैलिटी, तो सेम सीन के ऊपर अगर 5 अलग अलग म्यूज़िक डायरेक्टर्स म्यूज़िक दें तो उनकी पर्सनैलिटी आएगी, और वही पर्सनैलिटी फिर उस फिल्म या शो की पर्सनैलिटी से जुड़ जाएगी और एक नई पर्सनैलिटी बनाएगी। और वो पर्सनैलिटी बहुत ज़रूरी है क्योंकि वही है जो आपको अलग बनाती है बाकी चीज़ों से। सो फॉर मी म्यूजिक प्लेज दैट पार्ट इन फॉर्मिंग द DNA ऑफ एनी शो। एंड हाउ इम्पॉर्टेंट इज साइलेंस इन म्यूजिक? वेरी मच सो, विदाउट साइलेंस म्यूजिक डजंट वर्क। So I guess it's like acting. अगर आपको you know how to underplay, then overplay तो हो ही जाएगा। Same with music. I think that's very very important. So Anand, जो अरुणब ने अभी कहा, तो आप कितने सहमत हैं? आप झगड़ सकते हैं? किसी को पता नहीं चलेगा। 100% सहमत है सर। हम लोग बात करते थे कि कोई एक्स फिल्म आई,
दोस्त से पूछा कैसी लगी, यार इंडिया के हिसाब से ठीक है। हम लोग बोलते थे कि इंडिया का डॉक्टर सर्जरी करता है, न्यूरो सर्जन थोड़ी बोलता है कि इंडिया के हिसाब से ठीक है। इंडिया का ब्रिज बनाता है लॉयर थोड़ी, इंजीनियर थोड़ी कहता है कि इंडिया के हिसाब से ठीक है। हमको ग्लोबल बनना था और इसीलिए हम IMDb 50 में घुसे, क्योंकि हम पहले दिन से बात कर रहे थे कि हम कहानी कहेंगे ही नहीं कि लोग बोले इंडिया के हिसाब से, लोग बोले कि ये मार्टिन स्कॉर्सेज़ी की याद दिलाता है। हमारे इंस्पिरेशन वही थे सर, मार्टिन स्कॉर्सेज़ी, कोपोला और कुरोसावा, वही बनना था हमको, आज भी वही बनना। तो हम कम्पीटिंग, हम वी आर कम्पीटिंग विद द ग्लोबल बेस्ट सिंस डे वन, सिंस इन कॉलेज। और हम लोग, हमारा कॉलेज में टास्क होता था कॉलेज में हम लोगों का कि IMDb टॉप 250 देख पहले, उसके बाद फिल्मों की बात करेंगे। तो वो हमारा रूल था कि वो नहीं देखा तो, और अभी भी 250 के 250 अभी भी नहीं देखे, अभी भी 120-150 के अराउंड मैक्स होगा, तो अभी भी उसमें फिल्में रह गई हैं। तो हमारा वो कभी, हमारा वो पहले दिन से क्लियर था हमको कि वी आर नॉट कम्पीटिंग लोकली, एवरीबडी इज कम्पीटिंग ग्लोबली। भारत सरकार भी ऐसे थोड़ी कह रही है कि नहीं नहीं इंडिया के हिसाब से ठीक है, नहीं, हमको वर्ल्ड में अपना बेस्ट बनना है, हमारा ट्रेन हो कि हमारा प्लेन हो, हमारा एयरपोर्ट हो, हमारा स्टेशन हो। तो वो दैट इज़ अ न्यू स्टाइल इन इंडिया, दैट इज़ अ न्यू कल्चर इन इंडिया। फ्रॉम, आप वो थोड़ा पीछे ट्रेस कर सकते हो, व्हेन गांगुली रिमूव्ड हिज टी शर्ट इन लॉर्ड्स, दैट वाज सॉर्ट ऑफ अ मैसेज फ्रॉम इंडिया टू द वर्ल्ड कि अब हम वैसे बिहेव करेंगे, हम नाउ वी आर बिहेविंग ग्लोबली। वो लोग इंडिया के हमको डरा के बुली करके जाते थे, बट गांगुली, देन विराट कोहली, विराट कोहली ऑस्ट्रेलिया में जाके उनके ऑडियंस को ऐसे करके आता है। That is a very big moment for us as Indians. हमको confidence मिलता कि हम globally घुसते हैं। सचिन को लेके इतना प्यार क्यों है? 18 साल का बच्चा इंडिया का ऑस्ट्रेलिया जाता है, ब्रिजन में 180 मार के आता है टेस्ट में। वो एक कॉन्फिडेंस देता है आपको कि भाई हम दब के, हम डर के रहने वाले नहीं है। वील पुश एंड विल पुश फॉर द बेस्ट एंड विल ट्राई टू बी द बेस्ट ग्लोबली। तो वो हमारा पहले दिन से था सर कि वी आर नॉट कम्पीटिंग लोकली। एंड अगेन एलिफेंट विस्परर्स, गुनीत and Kritika and RRR, everybody in theaters in US and Japan are dancing on our songs here. So I think, मुझे लगता है कि वो थोड़ा ज़रूरी है, but at the same time, हमारे जैसे मेरे inspirations, and this will also segue into Panchayat, मेरे inspiration जैसे मेरी favorite film है, जो बहुत कम लोगों को उसके बारे में पता होगा, और मेरी जो favorite film maker है, जिनसे actually मैं बहुत sense of humor अपना derive करता हूँ, वो हैं, वो पुणे में रहती हैं और बहुत उनसे ज़्यादा वाइल्ड सेंस ऑफ ह्यूमर किसी का नहीं है। उन्होंने एक फिल्म बनाई थी कथा, उनका नाम है सही परांच पे, ठीक है। तो उनसे ज़्यादा वाइल्ड सेंस ऑफ ह्यूमर मतलब मैंने किसी भी फिल्म मेकर में नहीं देखा है। एंड शी इज़ आई थिंक अ ओल्ड मराठी वुमेन, नॉट इवन बॉम्बे बेस्ड, आई थिंक शी इज़ बिन, आई थिंक शी यूज़ टू, मतलब वो कथा जैसी जो बकर है जो फारूक शेख और नसरुद्दीन शाह कर रहे हैं, वो ह्यूमर आज भी चलता है, वो आज भी फनी है, वो कैसे किया है उन्होंने वो, मतलब तो वो। और आई थिंक द सम ऑफ द नेम्स वी ऑलरेडी नो, लाइक ऋषिकेश जी और बस, लेकिन मुझे लगता है कि सही प्रांश पे मैम का नाम कई बार नहीं लिया जाता, लोग भूल जाते हैं, लेकिन मुझे लगता है आप उनकी कुछ फिल्में देखेंगे तो आपको लगेगा कि यार ये बंदी कहाँ से क्या सोच रही है, मतलब वो इतना ज़्यादा वाइल्ड, वो चश्मे में वो चाबी घुमा रहा है वो, और वो कुछ ऐसी दो लड़कों की कहानी चौल में एक स्टाइल मार रहा है, उसको बेवकूफ बना रहा है। तो मुझे लग रहा है कि कुछ हमारे यहाँ, जैसे पंचायत का इंस्पिरेशन वॉज फ्रॉम मालगुडी डेज। तो जब मेरी पहली मेमोरी है एनी टीवी शोज की, वो है एक बंदा जो गधे पे चल के जा रहा है एक रेगिस्तान में, विच इज़ रघुवीर यादव इन मुल्ला नसरुद्दीन, और वो एक बहुत पुराना शो है, आई थिंक इससे आपको मेरे उम्र का अंदाज़ा लगा होगा सर, आपको शायद पता हो। तो मालगुडी डेज हमने देखा और मैं बचपन में देखता था और पिताजी देखने नहीं देते थे ज़्यादा, बट वो शोज़ उसको मैंने बोला ये अभी के टाइम पे क्यों नहीं बन सकता, एंड दैट इज़ वेयर वी एक्चुअली लर्न द क्राफ्ट फ्रॉम। इफ़ यू आस्क फॉर पंचायत, द रेफरेंस टू बी गुड एट क्राफ्ट वॉज नॉट एन इंटरनेशनल फिल्म मेकर, वॉज अ ओल्ड 25-year-old DD शो, ठीक है। एंड बिकॉज इट हैड गॉटन लॉट ऑफ थिंग्स राइट, सो वी हैव पीपल से दैट दैट्स अ गोल्डन पीरियड ऑफ यू नो DD के कुछ शोज होते थे, मुंगेरी लाल और नीव एक सीरियल आता था उस पर, वो मैं देखता था। तो मुझे लगता है कि हमारे यहाँ कुछ चीज़ें बहुत अमेजिंग क्रैक हुई कहीं ना कहीं, शायद ऑफकोर्स इट्स अ मैक्रो थिंग, वो ऊपर नीचे होता रहता है। तो हम अगर अपनी पुरानी कहानियों के क्राफ्ट, अगेन मैं क्राफ्ट पे इसलिए फोकस कर रहा हूँ क्योंकि बहुत ईजिली कन्फ्यूज हो जाते हैं लोग, अरे मेरा ये मन कर रहा है करने का, वो ठीक है, बट मन के बाद एक आता है, आपको उस पर लगाना पड़ेगा एफर्ट। That process can be learned. The good part is good screenwriting, good filmmaking, good direction, good editing, good art direction, good production design can be learned, can be taught.
आई फील दैट देर इज जस्ट अ मिसअंडरस्टैंडिंग ऑफ वॉट एक्चुअली दे आर. एंड तो आप जब बैंक में जाते हो तो ये नहीं बोलते हो कि नहीं यार सिटी बैंक में वो फील नहीं आ रही यार, मतलब है ना ये कुछ सिटी बैंक इज नॉट मी, ठीक है. बट स्टोरी टेलर्स ऐसा बोलते हैं. अब ये पार्टली ट्रू भी है लेकिन उसका क्राफ्ट पार्ट तो सिटी बैंक के जैसा ही है. फिर मतलब यू शुड नो हाउ टू डू अ बैंकिंग सॉफ्टवेयर, यू शुड नो द बेसिक्स ऑफ फाइनेंस. हम कम से कम वो काम कर लें और उसके बाद हम जो है सो अपना सोल डालें. तो पंचायत का जन्म मालगुडी डेज एक इंस्पिरेशन था. दीपक और हम और चंदन जो राइटर हैं, दीपक जो डायरेक्टर हैं, जो दिन दोनों ने के कंधों पे ये शो खड़ा हुआ, मेरी तो बस एक ही इच्छा थी. और हम तीनों के साथ एक कॉमन था कि हम गर्मी की छुट्टी में गांव जाते थे और गांव में कुछ नहीं होता था. तो हमने जो तो आप दुनिया देखते हो कि हर गांव में जीप चला रहा है कोई और गोलियां चला रहा है, ये हमने तो नहीं देखा. हम तीनों ने किसी ने नहीं देखा था. और आई एम श्योर आप लोग बहुत सारे लोग गाँव में रहते होंगे कि बहुत कम लोगों ने ये देखा है. तो नहीं हो रहा है ऐसा गाँव में कि कोई लुंगी पहन के निकाल रहा है कट्टा और मार रहा है सबको. ऐसा होता है, बहुत कम गाँव में होता है. वो भी एक सच्चाई है. उस पर कहानियां बनी, इस सच्चाई पे कहानियां नहीं बनी. तो हमें लगा यार हम इस सच्चाई को अटैक करते हैं. हम जाते थे, दो महीने रहते थे, कुछ भी नहीं होता था. कुछ ऐसे दिन निकलते थे कि बस हम गाय को खाते हुए देख रहे हैं सुबह से शाम हो गई, ठीक है. तो यही हमने बोला कि यार इसमें कुछ है, इसमें देयर इज समथिंग. एंड सो दैट इज व्हेन एंड देन चंदन स्टार्टेड वर्किंग ऑन अ स्टोरी एंड देन दीपक literally the execution happened and it was a childhood dream to work with Raghuveer sir and then Neena ma'am and then everybody and then they put together the cast. So like he said that we have inspiration of craft from outside but inspiration of agar ye jo thought hai ki gaon mein kuch nahi hota, ye thought agar office mein reject ho jata to ye show nahi ban raha hota. Lekin humne 25 logon se pucha, usme se 20 ne bola yaar hamare bhi gaon mein kuch nahi hota hai, theek hai. तुमने बोला फिर मतलब ये सच है, तो ये सच हम थोड़ा हंट कर लेते हैं. फिर उसके बाद टफर चीज आती है विच इज द क्राफ्ट, विच इज वेयर द मेहनत, राइटिंग, रीराइटिंग, ड्राफ्ट पे ड्राफ्ट, प्री प्रॉड पे प्री प्रॉड, समझना कैसे बनाएंगे. इकोनॉमिक्स इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. आई ऑल्सो कीप हियरिंग अबाउट द फैक्ट कि अरे इसके लिए कोई बजट नहीं मिल रहा, इसके लिए वो नहीं मिल रहा. बट अभी किफायती तरीके से बनाना, आई थिंक वो हमारी इंजीनियरिंग, मुझे लगता है कि एक कोर्स है ऑप्टिमाइजेशन OR, वो सबको करना चाहिए जो क्रिएटिव इंडस्ट्री में आते हैं. क्योंकि इट इज़ ऑल अबाउट मैनेजिंग पीपल, रिसोर्स एंड टाइम. विदाउट दीज थ्री नथिंग, नो स्टोरी गेट्स टोल्ड. इट्स अ वेरी एक्सपेंसिव प्रोफेशन गाइज. सो आई डू फील फॉर पीपल हु कांट ट्रस्ट अ यंगर गाय विथ अ 4 crore और अ 40 crore प्रोजेक्ट. इट इज़ अ टेंजिबल प्रॉब्लम, इसको जज नहीं कर सकते क्योंकि आप भी अपने पैसे नहीं लगा रहे हो. तो वहां पे आपको ये सोचना है कि सर मुझे 10 lakh rupees तो मैं शो बना के दिखाता हूँ. तो हमने परमानेंट रूममेट 12.5 lakh rupees में बनाया था. उस जमाने में भी टीवी शो में पर एपिसोड कितना बजट था सर, 25 lakh rupees. तो हमने एक टीवी एपिसोड के आधे बजट में पूरी 5 episode की सीरीज बना दी थी. तो आई थिंक वहां पे टेक्नोलॉजी हेल्प्ड, यूट्यूब हेल्प्ड, ऑल ऑफ अस डिसाइडेड दैट वील मेक. तो आई थिंक अब एक्सक्यूजेस थोड़े कम है. आई थिंक एफर्ट अगर हम डालेंगे तो ये बैलेंस किया जा सकता है. एंड आई थिंक like it says, I think our time has come, not up. I think, you know, and we should be telling stories, and people like Guneet and Rajamouli sir, and they have all started the trend. Now it is upon all of us to tell soul hamara ho, stories hamari ho, hum craft wahan se copy karke aur acche se execute kare. Toh shayad hum bahut kuch. So I'll start from the other side. Prerna, one thing which you feel that, you know, is doing, you're doing right in the organization, you mean the whole team. कि वो एक सही चीज है जो हम कर रहे हैं जिसकी वजह से आई थिंक थिंग्स आर वर्किंग. सो व्हाट कुड दैट बी? आई थिंक लर्निंग एंड रीलर्निंग, नोइंग व्हाट आर द मिस्टेक्स दैट वी आर मेकिंग एंड नॉट रिपीट इट इन द अदर शो. बट इन द फोरम डू यू एक्सेप्ट कि यार ये खराब गया, इस वजह से गया? डू यू डिस्कस दैट? हां, मतलब इंटरनली सबको उतनी ही डांट और उतनी ही अप्रिसिएशन मिलती है. इनफैक्ट एक मंडे मीटिंग का कल्चर है जो सर ने शुरू किया. आई थिंक सर उसके बारे में और बेटर बता पाएंगे. बट सब हम लोग एक यूट्यूब वीडियो से लेकर हर शो के बारे में उसमें बात करते हैं. और बहुत ज़रूरी है मुझे लगता है, क्योंकि गलती करना तो लाजमी है ना. कुछ तो गलत करेंगे ही. ऐसा तो नहीं है कि बिल्कुल ही हर एपिसोड, हर शो, हर चीज़ परफेक्ट लिख देंगे. कुछ जो गलती हो गई है वो अगले शो में ना करें. आई थिंक वो सबसे बड़ी लर्निंग है जो यहाँ पर रुकती नहीं है. इफ़ यू आर ईगर, इफ़ यू आर पैशनेट, इफ़ यू रियली वॉन्ट टू लर्न, देन दैट इज समथिंग दैट यू ऑल्सो नीड टू अंडरस्टैंड दैट वॉट डिड नॉट वर्क एंड वॉट इज द वाई इट डिड नॉट वर्क. विपुल जी, आप
कुछ अलग कहना चाहेंगे? दो चीजें, एक नहीं कहूंगा, एक है कीपिंग थिंग्स सिंपल एंड दैट इज अ वेरी वेरी टफ टास्क। कहानी भी सिंपल होनी चाहिए और सिंपली कही जानी चाहिए, ऐसे बहुत एफर्ट लगाया जाता है। और दूसरा, वी हैव अ सेट ऑफ प्रोसेसेस, वो कई बार 100% फॉलो नहीं होता है लेकिन इट इज फॉलो ऑलमोस्ट 90%। सो दोज टू थिंग्स आर एब्सोल्यूट स्तंभ हैं, उसके अलावा उसको हिलाया नहीं जाता है। एंड आप सर, ऑनेस्टी एंड प्रोसेस, ऑनेस्टी टू क्या कहानी है या हम लोग क्या हैं या क्या कहानी है हमको पता है क्या हम सोच सकते हैं, और प्रोसेस जो टीवीएफ का एक प्रोसेस है कि आप लोगों को सुनाते हैं, फीडबैक्स लेते हैं और आप अपना एडिट दिखाते हैं, आप रिवर्क करते हैं हर चीज़ पे, तो वही मेरे को लगता है कि दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। मैं सिंसियरिटी बोलता हूँ, आप ऑनेस्टी बोलते हैं, आई थिंक दैट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग एंड ऑब्वियसली प्रोसेस। सो वैभव, इज सेम थिंग ऑनेस्टी, बींग सेल्फ क्रिटिकल एंड क्रिटिकल ऑफ द वर्क ऑफ अदर्स। अगर आप किसका काम देख के आपको अच्छा नहीं लगा लेकिन फिर भी पोलाइट होने के लिए आप अच्छा बोल देंगे तो आपसे बुरा एनिमी नहीं हो सकता उनका। तो बीइंग ट्रूथफुल टू अदर्स एंड टू योरसेल्फ, दैट्स इट। आई थिंक मुझे लगता है सर, बहुत आई थिंक सबने सम अप कर ही दिया है, बट मुझे लगता है एक सपोर्ट भी चाहिए होता है, एक कल्चर। आई थिंक जैसे पंचायती है, युवराज सर बैठे हैं एमपी टूरिज्म डिपार्टमेंट, यू नो दे, प्लीज बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर एमपी। यू नो वी हैव शॉट सो मेनी शोज, हैपेंड गुल्लक कोटा सब हैपेंड बिकॉज यू नो बिकॉज पी एस सर एंड एवरीबडी। सो मुझे लगता है देर आर लॉट ऑफ पीपल हु आर गुड एट वन स्पेसिफिक थिंग्स, उन सबके को जोड़ना और उन सबके साथ मिल करके कुछ कर पाना, ये काफ़ी, इसीलिए मैं कहता हूँ अक्यूट टीम स्पोर्ट है। हमारे यहाँ जनरली क्रिस्टियानो रोनाल्डो के अलावा बाकी 10 प्लेयर्स को फिल्म मेकर नहीं बुलाते, बट हमारे ऑफिस में कोट लगा हुआ है एवरीबडी इज़ अ फिल्म मेकर। तो हम एडिटर को भी फिल्म मेकर मानते हैं, साउंड डिज़ाइनर को भी फिल्म मेकर मानते हैं, साउंड रिकॉर्डिस्ट को भी फिल्म मेकर मानते हैं, अथॉरिटीज़ जो हमें लोकेशन प्रोवाइड करती हैं उनको भी फिल्म मेकर मानते हैं। तो ये थोड़ा एक बहुत एक माइंडसेट फ़र्क है कि 11 के 11 प्लेयर भाई फुटबॉल खेल रहे हैं, गोल मारता है वो, नाम अलग से आता है, ठीक है, वो तो ठीक है, वो तो सही है। तो मुझे लग रहा है ये हम करेंगे तो वील स्टार्ट एक्चुअली, ऑल आई ड्रीम ऑफ इज अस बिकमिंग अ लेजिट प्रोफेशन, कि मम्मी पापा बोले कि अच्छा जा रहे हो, बढ़िया है, जाओ इसमें जाके लोग नौकरी करते हैं, अच्छा काम करते हैं, शादी हो जाती है, बच्चे पैदा होते हैं, अब बाहर भेज पाते हैं। सो दैट इज़ आई वॉन्ट इट टू बिकम अ वेरी बोरिंग एंड स्टेबल जॉब, एंड दैट इज़ आई डोंट नो इफ हाउ मेनी पीपल विल लाइक इट, बट होपफुली दैट्स दैट शुड टेक केयर ऑफ अस। तो वीड लाइक टू हाईलाइट अ लिटिल बिट अबाउट जो 11 साल निकले हैं, क्या हुआ है उसमें, कैन वी प्ले द फिल्म प्लीज, एंड या नहीं हमने ऐसे, अरे ये वाला चला दिया तुमने, तो दोनों चलाया, ओके, आवाज नहीं, आवाज। निराशाओं का अनगिनत कहानियां सुनने को मिलेगा, चल शुरू हो जा। जॉब छोड़ के एंटरप्रेन्योर बनेंगे, स्पेलिंग भी आती है एंटरप्रेन्योरशिप की, ई एन टी। एंटरप्रेन्योर बनने के लिए स्पेलिंग नहीं यार, स्पिरिट चाहिए यार। सी लाइफ में आपके अकॉर्डिंग कुछ ना होना तो आपको अपनी अप्रोच बदल के दीजिए। क्या यार कितनी मेहनत करवाते हो यार। ना इस घर में बुलेट आएगी और ना स्कूटी, इस घर में आएगा तो बस इन्वर्टर। इन्वर्टर, अरे इन्वर्टर, इन्वर्टर या say some romantic dialogues for our viewers. Ne kabhi ek dusre ko I love you nahi bola na? Nahi, aur bolna bhi nahi chahiye, things ho jayega. Juhi aur meri jodi sirf Eden Gardens mein achhi lagti hai, jabki Kajal aur meri jodi har garden mein achhi lagti hai, especially sarson ke gardens mein. Will you please be my roommate? Look, I am getting goosebumps. आज तक कैनिबल फिल्म नहीं बनी, इसको पूरा गाना कंपोज किया हुआ है, लंदन हो या सिडनी, आई लव किडनी। मैं तो है क्या,
को। पियर है बैंचोत। मेरे शो पे गालियों से रिलेटेड किसी भी चीज के लिए कोई जगह नहीं है। तीन मिलते हैं तो कुछ एक्साइटिंग कांड होते हैं, वरना लाइफ तो वैसे ही बोरिंग है। I'm loving it. बहुत ही खूबसूरत दुनिया लिखी है आपने। Just one more, जो अर्नब की फेवरेट है एंड मेरी भी। जिंदगी कैसी है पहेली हाय, कभी तो हंसाए कभी ये रुलाए। जिंदगी कैसी है पहेली हाय, कभी तो हंसाए कभी ये रुलाए। कभी देखो मन जागे पीछे पीछे सपनों के भागे, एक दिन सपनों भरा ही चला जाए सपनों से आगे कहां। जिंदगी कैसी है पहेली हाय, कभी तो हंसाए सो दिस इज दीज आर दोज आउटसाइडर्स जिनके पास कुछ भी नहीं था, कुछ दे हैड नो फैमिली इन बिजनेस, शायद कोई सिनेमा का मैनेजर को जानते हो, शायद बहुत ज्यादा हो तो, एंड दे केम इन, दे डिड देयर ओन स्टफ एंड दे ट्राइड, दे फेल्ड, एंड आई थिंक हमने फेलियर्स बहुत कम हाईलाइट किए हैं, बट आई थिंक आउट ऑफ 1000 फेलियर्स दे आर few successes, they, you know, they kept on going and they put a method in the madness. So one round of applause to the team, please take a bow. What a lovely session. Congratulations to all of you for a decade of providing entertainment.